हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। लर्न विद मेघा में आप सबका स्वागत है। घर पर अगर गर्मा गर्म चाय बनी हो तो उसके साथ में अगर टेस्टी स्नैक्स भी मिल जाए तो मज़ा आ जाता है। आज हम अपनी इस वीडियो में ऐसे ही टेस्टी स्नैक्स की रेसिपी बनाएंगे जो कि बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बनकर तैयार हो जाती है। आज हम बनाने जा रहे हैं कैरामेल ब्रेड पॉपकॉर्न। इसको बनाने के लिए मैंने 4 ब्रेड स्लाइसेस ली हैं। अब इनको मैं क्यूब्स में कट कर लूंगी। इसी तरह से सारे स्लाइसेस के मैं क्यूब्स कट कर लूंगी। अब इन क्यूब्स को मैं एक पैन में ड्राई रोस्ट कर लूंगी। इसमें हमें कोई भी घी नहीं डालना है, कुछ ऑयल नहीं डालना है, ओनली इसे ड्राई रोस्ट करना है। अब मेरे सारे ब्रेड क्यूब्स जो हैं गोल्डन कलर के हो गए हैं, गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। ये मैं आपको एक दिखा देती हूँ। अब हम इसको फ्लेम से हटाकर साइड में रख देंगे। अब एक पैन में 4 टेबलस्पून शुगर ऐड करेंगे। इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम मेल्ट होने देंगे। अब इस स्टेज पर हम इसमें 1 टेबलस्पून घी या बटर, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप उसमें डाल सकते हैं। अब यहाँ पर हमारी शुगर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब इसमें हम आधा कप दूध डालकर इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, ये हमारा कैरामेल सिरप बन गया है। अब इस सिरप में जो हमारे ड्राई रोस्टेड क्यूब्स थे उनको हम अच्छे से डालकर इसमें सौते कर लेंगे।
अब हम इसको 3 से 4 मिनट तक ठंडा होने देंगे। इससे जो ब्रेड में ब्रेड पॉपकॉर्न्स की जो क्रंचीनेस है वो आ जाएगी। लास्ट में मैंने इस पर थोड़ा सा कंडेंस्ड मिल्क डाला है, ये ऑप्शनल है। आप इसके बिना भी ब्रेड पॉपकॉर्न सर्व कर सकते हैं। हमारे ब्रेड पॉपकॉर्न्स खाने के लिए एकदम रेडी हैं। ये एक बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट भी है जिसको आप बच्चों को भी मिल्क के साथ में सर्व कर सकते हैं। आपने अगर मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आ रही हो तो मेरी वीडियोस को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।